एक बार फिर मुझे यहाँ पर एक छोटा सा चिड़िया का बच्चा मिल जाता है भाई, जो कि अपने नेक्स्ट से गिर चुका है। अब देखना पड़ेगा इसका घोंसला कहाँ है। वैसे मेरे घर के पीछे ही है शायद, मैंने काफ़ी बार देखा है इस टाइप की चिड़िया को अपने घर पे। तो यहाँ पर इसका एक बच्चा गिर जाता है, दैन दूसरा वाला इसमें बैठा हुआ है। ऐसा ही होता है भाई, मार्च और अप्रैल के मंथ में ये ब्रीडिंग करते हैं तो काफ़ी सारे बच्चे छोटे छोटे इधर उधर भाग जाते हैं, कुछ नेक्स्ट गिर जाते हैं ना, कुछ कैट वेट खा जाती हैं। तो इसको हम संभाल के रख देते हैं। वैसे मेरे घर में इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं है, पीछे आराम से यहाँ पे मेरे पास डॉग है तो इस वजह से सेफ रहेंगे। और मैं इसको इसी केज में